Today we will tell about some basic things about Hamilton C3 ventilator. First of all, you have to ensure that main supply should be connected with the ventilator and main switch should be on, and oxygen hose pipe should be connected to rear panel of the ventilator. And each and every time you have to ensure that this main supply LED should be glow. मतलब ये जो मेन सप्लाई वाली LED है हमेशा ग्लो होनी चाहिए. इट मीन्स आपने मेन पावर को वेंटिलेटर के साथ कनेक्ट किया हुआ है. अगर आप मेन पावर को वेंटिलेटर के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे तो थोड़े टाइम बाद जितना बैटरी बैकअप है मशीन के अंदर उतने टाइम तक तो वेंटिलेटर चलेगा, उसके बाद में ऑटोमेटिक ही ऑफ हो जाएगा. और यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ये AC जो लिखा हुआ है, इट मीन्स बैटरी के पास जो AC लिखा हुआ है इट मीन्स मेन सप्लाई आ रहा है. और जो बैटरी में आप देख रहे हो जो ग्रीन वाला जो सिग्नल अप डाउन हो रहा है इट मीन्स आपका जो बैटरी है वो चार्ज हो रहा है इसको. और यहाँ पे जो है ये बैटरी का कवर है, इसके अंदर बैटरी लगी हुई है. यहाँ से आप देखेंगे ये बैटरी लगी हुई है. अगर आपको बैटरी को बाहर निकालना है तो इसके ऊपर की तरफ एक जो नोब दिया हुआ है इसको आप ऊपर करेंगे तो ये बैटरी बाहर निकल जाएगा. ठीक है, जैसे अभी आप देख रहे हो. अगर बैटरी इस टाइप से बाहर निकली हुई है तो वेंटिलेटर नो बैटरी दिखाएगा, एरर दिखाएगा. तो आपको चेक करना है तो तब बैटरी शुड बी प्रॉपरली इंसर्ट इन दिस होल. उसके बाद हम लोग आपको बताएंगे कि इसमें 3 प्रकार के कैलिब्रेशन होता है, 3 टाइप्स ऑफ कैलिब्रेशन. उनको कैसे करना है. जैसे ही आप वेंटिलेटर को ऑन करेंगे तो ये इसका मेन स्क्रीन आएगा. मेन स्क्रीन में सबसे पहले हम प्री ऑफ चेक जो दिया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे. प्री ऑफ चेक के बाद आता है फर्स्ट वन आता है टाइटनेस, सेकंड वन आता है फ्लो सेंसर एंड थर्ड वन आता है ऑक्सीजन सेंसर. अगर यहाँ पे जो ग्रीन टिक मार्क किया हुआ है इसकी जगह पे अगर क्रॉस का निशान है तो आपको टाइटनेस को कैलिब्रेट करना है. तो अभी हम लोग आपको बताते हैं कि कैसे टाइटनेस कैलिब्रेट करना है. अभी मशीन पे जो सबसे पहले आपको टाइटनेस प्रेस करना है. अभी मशीन पे जो मैसेज आएगा उसके अकॉर्डिंग हमें चलना है. अभी मशीन पे कनेक्ट पेशेंट शो किया है. कनेक्ट पेशेंट मीन्स हमें इस पे पेशेंट को कनेक्ट करना है या फिर हम जो ब्लॉक किया हुआ था उसको ओपन भी कर सकते हैं. तो जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ ये ऑटोमेटिक यहाँ से टाइटनेस पास हो गया. एक बार दोबारा से मैं आपको बताता हूँ. क्लिक करो. अभी आ रहा है डिसकनेक्ट पेशेंट. डिसकनेक्ट पेशेंट मीन्स आपको इसको ओपन रखना है. अभी आ रहा है टाइटन पेशेंट सिस्टम, तो हमें इसको ब्लॉक करना है. यहाँ से जो स्क्रीन पे मैसेज आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग हमें प्रोसेस करना है. कनेक्ट पेशेंट मीन्स हमें यहाँ से इसको डिसकनेक्ट कर देना है. इट मीन्स जो ब्लॉक किया हुआ है वहाँ से हैंड को हटा लेना है, अनब्लॉक करना है. अभी ये हो गया आपका टाइटनेस. सेम ऐसे ही फ्लो सेंसर को कैलिब्रेट करने के लिए इसको ऊपर की तरफ रख, इसमें दिखना चाहिए दोनों. अभी पहले आपको फ्लो सेंसर को इस टाइप से कनेक्ट करना है. उसके बाद में एक मैसेज आएगा रिवर्स द फ्लो सेंसर. 1 मिनट स्टार्टिंग से करते हैं. टर्न फ्लो सेंसर. जैसे ही फ्लो सेंसर को टर्न करके निकालेगा तो आपको फ्लो सेंसर को टर्न करके पेशेंट सर्किट पे टाइटली इसको कनेक्ट करना है. कनेक्ट करना है और कोई लीकेज नहीं होना चाहिए. टर्न फ्लो सेंसर. जैसे ही टर्न फ्लो सेंसर का
मैसेज आता है, फिर से आपको फ्लो सेंसर को वापस ऐसे कनेक्ट कर देना है। और ऐसे ही आपको O2 सेल को भी आप कैलिब्रेट कर सकते हो, लेकिन O2 सेल को कैलिब्रेट करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। अगर हमें कभी O2 सेल रिप्लेस करता है कंपनी पर्सन तो ही इसको कैलिब्रेट किया जाता है। अगर फिर भी ये कभी एरर मैसेज दिखाना है तो सेम आपको O2 सेल को प्रेस करना है, ये सब लगा के और ऑक्सीजन पाइप कनेक्ट करके, और ये ऑटोमेटिक कैलिब्रेट हो जाएगा। उसके बाद ओके, थैंक यू।